Hi everyone, in Anthropology Lecture Series for Paper 2, today we are going to discuss topic 7.2. So let's begin. And see, as I told you that once you give me 100 likes in the previous video, I'll bring up the next lecture, and here I am. So basically, this particular topic, which is your 7.2, iske andar hame social and contemporary tribal societies mein us social change se kya alag alag बदलाव हुए हैं उनके बारे में जानना है. एंड यूपीएससी हैज स्पेसिफिकली मेंशन फ्यू पॉइंट्स रिलेटेड टू इट दैट यू हैव टू स्टडी द मॉडर्न डेमोक्रेटिक इंस्टीट्यूशंस. इनके वजह से व्हाट आर द सोशल इंपैक्ट दैट हैज कम ऑन द कंटेंपरेरी ट्राइबल सोसाइटीज. सो बेसिकली हियर वी आर टॉकिंग अबाउट द पीआरआईज एंड यू नीड टू स्टडी अबाउट द डेवलपमेंट प्रोग्राम्स एंड द वेलफेयर मेजर्स ऑन द ट्राइबल एंड द वीकर सेक्शंस. ओके, सो इसके अंदर जो सेकेंड वाला पार्ट है, which is your topic B, this you need to study along with your GS preparation, because GS के अंदर भी आप tribal और weaker sections के अंदर जो जो welfare measures हैं उनके बारे में पढ़ते हैं, but here we'll try to give it a touch of anthropology as well. Alright, so let's begin with understanding what we mean by social change. So firstly, when we talk about tribals, सो ट्राइबल सोसाइटी का एक स्टेटस को हुआ करता था, एंड दैट स्टेटस को वॉज दैट दे लिव इन आइसोलेशन. उनकी अपनी एक लाइवलीहुड के अलग तरीके होते हैं. दे हैव लाइक डिफरेंट कल्चरल सोशल प्रैक्टिस. दे इवन हैव देयर ओन पॉलिटिकल ऑर्गेनाइजेशन. सो दीज वर द स्टेटस को ऑफ द ट्राइबल पीपल इन जनरल. नाउ वेन वी टॉक अबाउट सोशल चेंजेस, विच मीन्स कि इन ट्राइबल्स पे जो भी अपने स्टेटस को में जी रहे थे, इन पे कुछ ना कुछ असर हुआ है ऑफ वेरियस फैक्टर्स दैट वी कैन कॉल एज द सोशल चेंज. और इसकी वजह से चाहे वो इनके कल्चरल प्रैक्टिसेस हो, चाहे सोशल प्रैक्टिसेस हो, चाहे पॉलिटिकल ऑर्गेनाइजेशंस हो, इन सभी में कोई ना कोई चेंजेस आया है. फॉर एग्जांपल, व्हेन वी स्टडी अबाउट द TCC दैट इज द ट्राइब कास्ट कंटिन्यूम, इसके अंदर भी हम देखते हैं दैट देयर आर सम ट्राइब्स, फॉर एग्जांपल द गोंड्स, who has been absorbed into the Hindu way of life, which Surjit Sinha has studied, right? तो इसके अंदर हमने देखा कि कैसे tribals पे one particular section of the tribal got influenced by the Hindu way of life. इसके वजह से क्या हुआ, उनकी पूरी की पूरी जो एक like structure है उसमें change आया, and that is we call the social change. Alright, so इस पर अलग अलग anthropologists ने अलग अलग view points भी दिए हैं. For example, C.L. Strauss का मानना था that every culture must liberate its creative potential by finding the correct equilibrium between the isolation and contacts with others. Which means here, if we have to understand, तो ये किस चीज़ की बात कर रहे हैं, ये isolation और assimilation, इन दोनों के बीच के middle path की बात कर रहे हैं. Which means कि tribal society को कुछ ना कुछ अपने जो मेन स्ट्रीम सोसाइटी है उससे लेना चाहिए, बट एट द सेम टाइम इट शुड नॉट डाइल्यूट ऑल इज प्रैक्टिसेस, राइट? तो इस सोशल चेंज की वजह से क्या होता है, यू जस्ट कैन नॉट हैव अ स्केल. आपके पास कोई बटन नहीं है कि आपने ऑन किया या ऑफ किया, राइट? सो अलग अलग फैक्टर्स होते हैं दैट इन्फ्लुएंस कि एक पर्टिकुलर ट्राइबल सोसाइटी कितनी ज़्यादा इन्फ्लुएंस होती है फ्रॉम द मेन स्ट्रीम, विच कैन ब्रिंग द सोशल चेंजेस इन टू इट. Then some anthropologists like when Malinowski studied the Argonauts, तो उनका भी ये मानना था like very soon. So he did the study in 1922, तो इनका मानना था like very soon or maybe in the like in some years, the tribals are going to experience the social change, because वो अपने status quo में बहुत ज़्यादा दिन तक रह नहीं सकते, especially when the world is moving so fast, globalization has happened. And there are lot many changes happening in and around, right? So, alag alag logon ne, alag alag anthropologists ka manna tha that social change is something which is very pertinent and will happen eventually. And as we see today, we can say that whatever they have said and studied, jaise ki Evan Pritchard ka bhi manna tha when he studied the agendas of Africa, inhone unki political organization ko study kiya tha. Malinowski has done the study on the various aspects, chahe wo religion ho, economy ho. तो इन सभी का मानना था दैट देयर विल बी सर्टेन सोशल चेंजेस. अब हम इंडिया स्पेसिफिक अगर बात करें, तो इंडिया में
हमारे मॉडर्न डेमोक्रेटिक इंस्टीट्यूशंस हैं. एंड व्हेन वी से द मॉडर्न डेमोक्रेटिक इंस्टीट्यूशंस, देन द लाइक द फाउंडेशन ऑफ दीज हैज बीन लेड डाउन बाय द 73rd एंड द 74th कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट. एंड वी नो दिस वेरी वेल दैट 73rd आपके PRIs, which is Panchayati Raj institutions पे apply होता है, and the 74th is applicable to the municipals, right? Apart from this, PISA, which is your Panchayati Raj extension to the scheduled area 1996, this act has also certain influence because इसके हिसाब से भी we know that कौन से laws किस तरह के applicable रहेंगे, especially to the scheduled area. And we have all studied about the scheduled area when we have studied about the fifth schedule, right? Then, in modern democratic institution, which we just talked about, inka kya impact raha hai tribals ke upar? Of course, certain positive impacts honge, certain negative impacts bhi ho sakte hai. Hum agar positive impacts ki baat kare to kya hai? So, as we all know that the tribals, the STs and the SCs also, because yahan pe weaker sections ki bhi baat kare to hum SCs ko bhi agar le le, तो आपके पी आर आईज के अंदर इनके लिए सर्टन रिजर्वेशन एप्लीकेबल है, राइट? सो विच इज वन ऑफ द पॉजिटिव्स ऑफ इट. ऑल्सो ये जो ऑर्गेनाइजेशंस है, दीज मॉडर्न डेमोक्रेटिक इंस्टीट्यूशंस, पहले क्या होता था, लाइक ट्राइबल्स दे हैव सर्टन चीफ डॉम्स, वो अपने तरीके से ऑर्गेनाइज करते थे, उनके अपने लॉ एंड ऑर्डर्स होते थे. बट नाउ सिंस दिस मॉडर्न डेमोक्रेटिक इंस्टीट्यूशंस एग्जिस्ट, सर्टन चीज़ें प्लान्ड होती हैं. ऐसा नहीं होता दैट एवरी डिसीजन कैन बी टेकन बाय देम ऑन देयर विम्स एंड फैंसीज. एक प्रोसेस होता है, लेजिस्लेशन होता है, उसके बाद ही कुछ चीज़ें वर्कआउट करती हैं. तो बेसिकली ऑर्गेनाइजेशन में बहुत हेल्प करता है कि एक पॉलिटिकल एडमिनिस्ट्रेटिव सेटअप कैसा होगा, फाइनेंसिस कहाँ से आएंगे, एक प्रॉपर प्लान बनाया जाता है सो दैट द रिजल्ट्स आर गुड. ऑल्सो सिंस द नेम सजेस्ट कि डेमोक्रेटिक है, यानी कि यहाँ पे हर किसी का राय उतना ही इम्पोर्टेंट है, इफ नॉट लाइक लिटरली, बट स्टिल व्हेन दे चूज द रिप्रेजेंटेटिव तो वहाँ पे तो आप अपनी राय दे ही रहे हो, राइट? तो ये काफ़ी पॉजिटिव इम्पैक्ट है. देन रिसोर्स मैनेजमेंट में पीसा का बहुत बड़ा रोल है, एज वी ऑल नो कि आपके चाहे वो फॉरेस्ट राइट एक्ट हो, उसमें ग्राम सभा का बहुत इंपॉर्टेंट रोल होता है. And there you can also quote some of the examples also that I have mentioned here, the case studies about the cons of Maharashtra, ki kaise resource management mein bhi in democratic institution ne bahut important role play kiya hai. Even for that matters, chahe wo aapke food distributions ho under the like PDS program, isme bhi in democratic institutions ka bahut haath hota hai. And then also eventually aapke jo tribals hote hain ya scheduled caste hote hain, unko kahin na kahin fayda pahunchta hai because this entire system works in synchronization. Then इसी तरीके से ये tribals की empowerment में भी help करता है, because eventually जो ग्राम सभा है that is also has tribal representation, तो वो कोई decision ले रही है, eventually वो decision tribals की तरफ से आए, and that means the tribal has the say in the way they will be governed, right? उसी तरह से ये case study आप नियमगिरी का डाल सकते हो. even आपको present day में भी कुछ ना कुछ अगर ऐसे case studies मिलते हैं, you can include them. बट इन केस अगर आपको नहीं मिलता तो एटलीस्ट ये सारी आप केस स्टडीज तो डाल ही सकते हो, इवन दो लाइक मेनी पीपल विल बी मेंशनिंग इट, राइट? देन अवेयरनेस. अवेयरनेस किसके बारे में? अवेयरनेस अबाउट द कॉन्स्टिट्यूशनल राइट्स. बिकॉज क्या होता है, जो जो ये डेमोक्रेटिक इंस्टीट्यूशंस होते हैं, इनको एक सर्टन तरीके से वर्क करना होता है, देन द पीपल गेट टू नो इवन फॉर द बेसिक थिंग्स लाइक दैट दे हैव अ से इन द वे द कंट्री इज बीइंग गवर्न्ड, दे हैव द वोटिंग राइट्स, दे हैव द रिजर्वेशन दैट दे कैन अवेल to get out from poverty and to get a good education or a jobs. तो ये सारी चीज़ें भी कहीं ना कहीं free flow होती हैं from this democratic institutions also. मतलब you can say that has a domino effect इनकी वजह से, ठीक है? Then negative impacts क्या क्या होते हैं? तो जैसा मैंने आपको status quo के बारे में बताया था, that tribals have certain political organizations. जैसे tribal panchayats बोलते थे, they are like certain names. जैसे उरावस के ट्राइबल पंचायत्स को परहा कहा जाता था, राय सभाज वेद फॉर दी गॉन्ड्स, इस तरीके के अलग अलग इनके अपने इंस्टीट्यूशंस हुआ करते थे, विच हैज बिकम रिडंडेंट आफ्टर दीज मॉडर्न डेमोक्रेटिक इंस्टीट्यूशंस, बिकॉज अब इनका उतना रेलिवेंस नहीं रह गया है. जो भी डिसीजंस होते हैं वो अब पी आर आईज के द्वारा लिए जाते हैं, राइट? सो दे हैव बिकम रिडंडेंट. देन यू कैन कोट अबाउट द 29th रिपोर्ट ऑफ द एस सी एस टी कमीशन एज वेल. इसमें भी इन्होंने बताया कि कैसे
बिकॉज ऑफ दीज मॉडर्न डेमोक्रेटिक इंस्टीट्यूशंस, जो ट्राइबल के अपने सेल्फ गवर्निंग इंस्टीट्यूशंस हुआ करते थे, दे हैव नो रेलेवेंस एट प्रेजेंट. अब इसको आप नेगेटिव भी बोल सकते हो, पॉजिटिव भी बोल सकते हो, बट वेन वी सी इन द कल्चरल कॉन्टेक्स्ट, देन वी कैन से कि ऑफकोर्स इट हैज़ डिमिनिशेज द ट्राइबल कल्चर टू अ सर्टन एक्सटेंट. देन लेस पार्टिसिपेशन, वॉट वी मीन बाई लेस पार्टिसिपेशन, सो ऑफकोर्स यहाँ पर जब आप बात करते हो द सैड रियालिटी विच इज़ कि ज़रूरी नहीं है कि द गवर्नमेंट हैज़ डन द रिजर्वेशन फॉर द ट्राइबल्स, तो उस केस में जो ट्राइबल्स हैं दे नो अबाउट ऑल देयर राइट्स एंड दे आर एम्पावर्ड एंड दे विल कम इन टू पिक्चर एंड विल ट्राई टू वर्क फॉर द अपलिफ्टमेंट ऑफ द ट्राइबल. ऐसा इन जनरल होना चाहिए, बट अनफॉर्चुनेटली कई बार ऐसा हो नहीं पाता है बिकॉज देर आर लाइक सर्टन सेक्शंस. अब ट्राइबल्स में भी कुछ ऐसे सेक्शंस होंगे who have become like very well educated, they have taken the benefits, but there will be a major section jinko ye benefits aaj tak pahunch nahi paya. There could be various reasons towards it, but this happens like in many of the cases. To ye jo smaller section hota hai, they are the one who get all the benefits, who have the participation or the say. Aur ye jo larger section hai, ye kahin na kahin chhoot jata hai, and eventually the purpose gets defeated. Again, here also you can quote the case study done by the Ed Prashada in 1992 ki kaise jo tribal leadership hai wo kahin na kahin stagnant hai, there is not much participation from the larger sections. Then ab iske aage hame karna kya chahiye, because as I told you always ki jab bhi hum kisi problems ki baat kare, issues ki baat kare, so as an administrative perspective, because you are going to appear for an exam where you will be governing the people, aap logo ko service doge, you will be a civil servant, then you should have a mindset of not problem oriented but solution oriented. To yahan pe bhi hum ab kuch solutions ki baat karenge. Then see, evaluation and suggestive measures mein sabse pehle to aap ye likh sakte ho that you should empower the tribals. Aur wo kaise kiya ja sakta hai, wo education se bahut acche tarike se kiya ja sakta hai. Right, and the government also runs various programs specifically targeting the tribals, so that is one of the point that you can suggest. Apart from that, because wo to generally aap likhoge hi, that you can gain from the understanding can be gained from the GS as well, but apart from all these things, like what all substantial point you can write. So see, basically ye problem nahi hai, it's a problem that exists since very long, and various plans, like abhi ye 5-year plans nahi chalte hain. But earlier there was a 5-year plan, and in those 5-year plan, amongst the 6th 5-year plan, us time pe ye jo tribal ki traditional institutions hai, ye mana gaya tha that we should recognize this so that inke jo kuch practices hai, they are not completely become redundant but gets into practice, aur unke jo kuch positive aspects hai unko utilize kar sakte in the modern democratic institutions. 8th plan mein bhi kuch aise hi discussions kiye gaye the, but unfortunately ye jitne bhi सजेशंस थे या सजेस्टिव स्टेप्स थे, ये कभी भी इम्प्लीमेंट नहीं किए गए. देन अगेन बी डी शर्मा, हु वॉज अ ग्रेट एडमिनिस्ट्रेटर, इन्होंने बोला था दैट वी कैन हैव अ मॉडल बेस्ड अपॉन दी राय सभा ऑफ द गोंड्स ऑफ आदिलाबाद. सो इस मॉडल के अंदर बेसिकली क्या होता था कि जो विलेज कम्युनिटी होती थी, दे यूज टू टेक सर्टन एस्पेक्ट्स ऑफ देयर ओन ट्रेडिशनल इंस्टीट्यूशंस and the modern democratic institutions, और उनको मिला के जो जो aspects होते थे, they used to implement that, because we know कि village जो authorities होते हैं उनके पास भी certain rights होते हैं that they can have their own say via the 5th schedule में भी कुछ certain rights होते हैं, then 6th schedules के अंदर भी होते हैं, then PISA आने के बाद भी ग्राम सभा को भी कुछ अपने rights होते हैं. तो basically जो आदिलाबाद के अंदर राय सभा थे, उसमें उनकी जो अंडरस्टैंडिंग थी, द ट्रेडिशनल इंस्टीट्यूशंस की अंडरस्टैंडिंग थी, उनके जो कुछ पॉइंट्स जो एप्लीकेबल हो सकते थे उनको इम्प्लीमेंट किया गया था. तो बी डी शर्मा जी बेसिकली सजेस्टेड कि हम इस टाइप के मॉडल को और भी जगह इम्प्लीमेंट करें, बट ये भी बहुत लार्ज स्केल पर इम्प्लीमेंट नहीं हो सका. देन अगेन सेम जो आपके एस सी एस टी कमीशन थे, 29 एस टी एस सी कमीशन एंड द बुरिया कमिटीज, दे ऑल्सो सजेस्टेड ऑन द सिमिलर लाइन, बट अनफॉर्चुनेटली ये सारी चीज़ें अभी तक हो नहीं पाई हैं. राइट, and apart from this, whatever like the general things you feel that should be included, you can include that as well. Now ab hum thoda sa summarize kar lete hain ki tribals ke jo social changes the, because abhi tak to humne apne aap ko limit kiya tha the impact of the modern democratic institution on these tribals, but overall agar hum social change ki baat karte hain on the tribals,
ये सोशल चेंज किन किन वजहों से आए थे. ऑल्दो हैव टोल्ड यू लाइक ब्रीफली, जैसे कि हिंदू आउटसाइडर्स, या सिंपली नॉट जस्ट हिंदू आउटसाइडर, अगर आप इनको आउटसाइडर्स भी बोल दें, तो उनके आने की वजह से जो ट्राइबल स्पेस था, इसमें जो बाहर के लोग आए, इन्होंने अपना बहुत ज़्यादा इन्फ्लुएंस इनके ऊपर दिया, ट्राइबल्स के ऊपर, जिसके वजह से इनमें सोशल चेंज आए. सम एग्जाम्पल ऑफ दिस इज, आई ऑलरेडी टोल्ड यू अबाउट द ट्राइब कास्ट कॉन्टिनम, देन सांस्कृतिकाइजेशन इज ऑल्सो वन ऑफ दैट एस्पेक्ट, जिसके अंदर ट्राइब्स ने अपने आप को अपवर्ड मोबिलिटी की तरफ ले जाने की कोशिश की. उसी तरह सुरजीत सिन्हा ने भूमाजीज के ऊपर भी स्टडी किया था, इन्होंने भी देखा था दैट दे वर गोइंग टुवर्ड्स द अपवर्ड मूवमेंट. अपवर्ड मूवमेंट में क्या कहने का मतलब है कि नॉट मोस्टली लाइक वो ब्राह्मण ही बनना चाहते थे, बट अपने से ऊपर जो भी उनके कास्ट या कोई हायरार्की एग्जिस्ट करती थी वहाँ तक जाना चाहते थे. तो दीज वर लाइक सम ऑफ द चेंजेस. ऑफकोर्स इन चेंजेस की वजह से जो वो इन्फ्लुएंस हो गया फ्रॉम द आउटसाइडर, इसके वजह से उनके मैरिज के इंस्टीट्यूशन में चेंज आया, उनके प्रॉपर्टी डिस्ट्रीब्यूशन के चीज़ों में चेंज आया, उनके लॉ एंड ऑर्डर में चेंज आया. तो ओवरऑल इट चेंज, इट हैज़ अ लॉट ऑफ इम्पैक्ट. देन क्रिश्चियन मिशनरीज. अब क्रिश्चियन मिशनरीज के भी अपने अलग अलग यू कैन से द इम्पैक्ट है ट्राइबल्स के ऊपर. बहुत जगह पे आप देखेंगे, मोस्टली इन द नॉर्थ ईस्ट पार्ट ऑफ इंडिया, नॉर्थ ईस्ट में आपको बहुत सारे जो ट्राइबल्स हैं दे आर फ्रॉम द क्रिश्चियनिटी. अब ये क्यों हुआ? ऑफकोर्स ये इन्फ्लुएंस था क्रिश्चियन मिशनरीज का. और कंपैरेटिवली अगर आप मेन स्ट्रीम या मेनलैंड इंडिया की बात करें, तो मेनलैंड इंडिया के जो ट्राइबल्स हैं वहाँ पे आपको एडुकेशन का जो कंपोनेंट है वो थोड़ा कम दिखेगा कंपेयर टू दी, थोड़ा नहीं इनफैक्ट कई बार ही बहुत ज़्यादा दिखेगा इन कंपेयर टू दी नॉर्थ ईस्टर्न ट्राइब. बिकॉज नॉर्थ ईस्टर्न ट्राइब के ऊपर क्रिश्चियनिटी का इम्पैक्ट था, जिसकी वजह से दे हैव लाइक गुड स्कूलिंग एंड एवरीथिंग. तो वो एक तरह से पॉजिटिव इम्पैक्ट था. नेगेटिव इम्पैक्ट क्या हुआ कि ट्राइबल्स ने जो अपने जो कल्चर थे उसको कहीं ना कहीं बिकॉज ऑफ दिस क्रिश्चियनिटी वो पूरा का पूरा ख़त्म हो गया. जो उनकी प्रैक्टिसेस थी दे वर नॉट मोर रेलिवेंट बिकॉज ऑफ दिस क्रिश्चियन मिशनरीज. तो इनके अपने लाइक पॉजिटिव एंड नेगेटिव्स हैं. देन कॉलोनियल एंड इकोनॉमिक फॉरेस्ट पॉलिसीज. अब ऑफकोर्स जब हम बात करते हैं ट्राइबल्स के मेन स्ट्रीम में आने की, तो इसका सबसे जो बेसिक रीज़न था ड्यूरिंग द कॉलोनियल पीरियड वॉज द ब्रिटिश इकोनॉमिक एंड मोर स्पेसिफिकली द फॉरेस्ट पॉलिसीज. जिसके अंदर फॉरेस्ट पॉलिसीज में क्या था, दे हैव मेड सम रिस्ट्रिक्शंस कि ट्राइबल्स फॉरेस्ट में जा नहीं सकते, दे हैव नो राइट्स ओवर देयर. देन फॉरेस्ट्स में जो लकड़ियाँ उनको चाहिए होती थी टू मेक द रेलवेज एंड द अदर स्टफ, उसके वजह से ट्राइबल्स का डिस्प्लेसमेंट भी होना शुरू हो गया. एंड वेन द ट्राइबल गॉट्स डिस्प्लेस, तो उनका जो ये NMS कॉम्प्लेक्स है ये डिस्टरप्ट होता है. ये हमने LP विद्यार्थी के NMS कॉम्प्लेक्स के अंदर काफ़ी डिटेल में पढ़ा था. सो बेसिकली इनके आने के वजह से भी ये ट्राइबल्स थे ये डिस्प्लेस हो गए. डिस्प्लेस होके ये चले गए कहीं और. कहीं और जाने के वजह से क्या हुआ, उनका इन्फ्लुएंस जो आउटसाइडर्स थे या वो आउटसाइडर की ही जगह में चले गए, उसके वजह से इन ट्राइबल्स पे कहीं ना कहीं इम्पैक्ट आया. और ये इम्पैक्ट अलग अलग तरीके का भी था. कुछ हिंदूज का था, कुछ क्रिश्चियनिटीज का था, लाइक देयर वर सम अदर्स थिंग्स ऑल्सो. तो बिकॉज ऑफ दिस द ट्राइबल हैड एक्सपीरियंस लॉट ऑफ सोशल चेंजेस. तो अगर आपसे बस सिंपली पूछा जाए कि ट्राइबल्स पे सोशल चेंजेस के क्या क्या कारण हो सकते हैं, तो यू कैन कोलैबोरेट ऑल दीज पॉइंट्स एंड राइट इट डाउन. ठीक है, सो बेसिकली यू नीड टू हैव एन अंडरस्टैंडिंग रादर देन दिस रोट लर्निंग. ऑलराइट, वहीं स्टेट अथॉरिटीज़ के भी कुछ इन्फ्लुएंसेस थे ऑफकोर्स, बिकॉज हम ये भी जानते हैं दैट एडमिनिस्ट्रेटिवली ट्राइबल्स को कैसे टैकल किया जाए उसके लिए या अलग अलग अप्रोचेस थे. वी हैव स्टडीड अबाउट द आइसोलेशन, एसिमिलेशन, इंटीग्रेशन. तो इनकी वजह से भी अलग अलग सोशल चेंजेस आपको देखने को मिले. देन द ट्राइबल मूवमेंट इटसेल्फ, बिकॉज अब ये ट्राइबल मूवमेंट आज के डेट में भी आपको देखने को मिलते हैं, बट ड्यूरिंग द कॉलोनियल पीरियड ये बहुत ज़्यादा प्रिवेलेंट थे. बिकॉज उस टाइम पे इनको बहुत ज़्यादा डिस्टर्ब किया जा रहा था एंड दे वर नॉट रेडी टू एक्सेप्ट दैट. तो उस वजह से बहुत सारे रिवॉल्व्स भी हुए थे एंड दैट ऑल्सो ब्रॉट अबाउट सर्टन सोशल चेंजेस. जैसे कि कल्ट बिल्डिंग वाली बात होती है, दैट ऑल्सो हैपेंड, दैट इज ऑल्सो अ सोशल चेंज. राइट, बिकॉज ट्राइबल्स के केस में दे हैव मोर ऑफ एन एनिमिज्म या एनिमेटिज्म चीज़ें या टोटमिज्म, ये वाली सारी चीज़ें वो फॉलो करते हैं. बट अगर आप बिरसा मुंडा का एग्जाम्पल लेके देखो, तो इट वॉज बेसिकली कल्ट फॉलोइंग when the people started giving him the position of a god and they started worshipping him, right, which is not very common during the tribals or in the tribals. So this is also part of a social change. Now let's talk about the development programs and the welfare measures on the tribals and the weaker sections.
नाउ लेट मी बी वेरी क्लियर, अब इसके अंदर आपको क्या पढ़ना है, तो इसके अंदर आपको वो सारी चीज़ें पढ़नी है। सपोज यू आर वॉचिंग दिस लेक्चर नॉट इन 2023 बट इन 2025, 2026 और वॉट एवर, सो आपको उस टाइम के अकॉर्डिंग अपडेट रहना है कि वॉट आर द डेवलपमेंट प्रोग्राम्स करेंटली गोइंग ऑन फॉर द ट्राइबल पीपल एंड द वीकर सेक्शंस, एंड दैट यू नीड टू हैव इन योर नोट्स एंड वेन एवर यू आर राइटिंग योर आंसर। सो एट प्रेजेंट हम बात करें तो like suppose this PISA Act, this is still relevant, although this is an act that was implemented during 1996, to hum isko aaj bhi padh rahe hain because iska relevance aaj bhi kayam hai, and if this remains relevant even after like 10 years or whatever when you are watching this video, you can still study that. Ab hum PISA Act ko kaise janenge, although there is very unlikely chances ki UPSC aapke iske critical analysis pooch le like the GS, but still you need to be prepared कि ये क्या है, किसने दिया था, किस कमिटी के द्वारा दिया गया था, वेर इट इज़ एप्लीकेबल। आई एम नॉट गोइंग डीपर इनटू इट, आई हैव जस्ट इंक्लूडेड फ्यू स्लाइड्स ऑफ इट सो दैट यू नो कि आपको एटलीस्ट क्रिटिकल एनालिसिस पूछा गया है तो आपको क्या जानना है, बिकॉज हमें यहाँ पे ये बहुत इंपॉर्टेंट है जानना दैट हाउ इट इज़ इम्पैक्टिंग द ट्राइबल, तो ट्राइबल को ये पॉजिटिवली भी इम्पैक्ट करा है, नेगेटिवली भी इम्पैक्ट करा है, देन दिस इज द प्रोविजंस, अब इसके सिग्निफिकेंसेस क्या क्या है, ट्राइबल्स के ऊपर क्या क्या असर डालते हैं, दैट यू ऑल नीड्स टू मेंशन ओवर इट। और अगर आपको इससे रिलेटेड कोई रिसेंटली आप न्यूज़पेपर पढ़ रहे हैं उसमें कोई आपको करंट अफेयर रिलेटेड न्यूज़ मिलता है, देन यू कैन डेफिनेटली इंक्लूड इट, ठीक है। डोंट थिंक कि ओके ये हमने पढ़ा हुआ है कभी, हम ये आज के न्यूज़पेपर से कैसे इंक्लूड कर सकते, यू कैन ऑलवेज इंक्लूड, दैट्स द ब्यूटी ऑफ स्पेशली द पेपर टू ऑफ एंथ्रोपोलॉजी, कि आप करंट के साथ चल सकते हो, ठीक है। लिमिटेशंस क्या क्या रहे हैं, एंड हियर द मेन पार्ट कि आपको केस स्टडीज हैंडी होनी चाहिए, because when you're writing in your GS you may skip the case study sometimes, but when you're writing about this in your anthropology you have to have include the case studies in your answer, ki inhone actually tribals pe kya impact diya hai, right? So these are the case studies and everything that you can just pause and see. Then way forward, as I told you, ki agar koi issue hai, koi challenges aapne dekhe, koi problems dekha, then you have to have it. नाउ अदर डेवलपमेंट प्रोग्राम और वेलफेयर मेजर्स जो ट्राइबल्स के लिए, उसमें क्या क्या है, तो सी एकलव्य मॉडल रेजिडेंशियल स्कूल है, अगेन आई एम नॉट गोइंग डीपर इनटू इट कि एकलव्य मॉडल स्कूल्स क्या है, गवर्नमेंट ने इस ईयर के बजट में भी इससे रिलेटेड प्रोविजंस निकाले हैं, तो यू शुड बी अपडेटेड विद दैट, एंड इसके लिए आपको अलग से एफर्ट करने की ज़रूरत नहीं है, दैट्स द बेस्ट पार्ट। आप जब GS पढ़ोगे उसके अंदर आप ऑलरेडी ये चीज़ें को कवर कर रहे होगे, जस्ट मेक श्योर दैट यू आर बींग लाइक वेरी अटेंटिव टूवर्ड्स इट सो दैट आप उसी को यूटिलाइज कर सको। उसी तरह से ट्राइबल कल्चर को लेके भी अलग अलग इनिशिएटिव्स है, ट्राइबल के लिए लाइक म्यूजियम्स बनाए गए थे, दिस वाज आल्सो देयर इन द बजट, देन इंडिजिनियस प्रैक्टिसेस को डॉक्यूमेंट करने की बात की गई थी, देन देयर वाज अ डिजिटल रिपोजिटरी, देन फंडिंग्स कैसे किया जाए, ट्राइबल फेस्टिवल्स आज के डेट में आप देखते होंगे पिछले कुछ सालों में देयर इज अ लॉट ऑफ पब्लिकेशंस एंड विजुअल्स अबाउट द ट्राइबल फेस्टिवल्स। पहले भी ये ट्राइबल फेस्टिवल्स हुआ करते थे बट नॉट एट दैट स्केल, बट आज के डेट में गवर्नमेंट इज ट्राइंग टू पुट सम एफर्ट सो दैट, एंड देयर इज अ डेडिकेटेड डिपार्टमेंट हु ओवरसीज दैट, ऑल्दो ट्राइबल मिनिस्ट्री पहले भी एग्जिस्ट करती थी बट द काइंड ऑफ एन लाइक अप्रोचेज एंड द काइंड ऑफ एन इनिशिएटिव्स दैट दे आर टेकिंग नाउ इज वेरी डिफरेंट फ्रॉम व्हाट इट इज 10 इयर्स बिफोर, राइट। और भी अलग अलग इनिशिएटिव्स हैं, सो दीज आर द इनिशिएटिव्स व्हिच इज करेंटली गोइंग ऑन। तो अगर आप ये 2024 के लिए कर रहे हो, 24 के लिए कर रहे हो, तो आई अज्यूम कि इट्स वैलिड टिल देन, इफ आफ्टर दैट देयर कम सम अदर इनिशिएटिव्स ऑल्सो यू कैन जस्ट आप कीप अपडेटिंग योर नोट्स, ऑलराइट। तो इसको भी अगेन मैं एक एक करके आपको बता नहीं हूँ कि क्या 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 है, बिकॉज आई नो ये आपने ऑलरेडी GS में स्टडी किया हुआ है। देन PM वन धन योजना, दिस इज एन एवर ग्रीन लाइक द इनिशिएटिव विच यू कैन इंक्लूड, क्योंकि 2018 में आया था एंड स्टिल ऑन गोइंग विद सर्टन चेंजेस नाउ एंड देन, तो ये भी आप इंक्लूड कर सकते हो। एंड वेन एवर लाइक यू फाइंड कि इन किसी भी इनिशिएटिव्स को लेके आपको कुछ गुड प्रैक्टिसेस देखने को मिली, एज लाइक आई हैव इंक्लूडेड फॉर दी वनधन योजना, यू कैन ऑलवेज इंक्लूड दैट, सो देयर इज नो नीड टू वरी अबाउट दिस पर्टिकुलर सेक्शन, एटलीस्ट डेवलपमेंट प्रोग्राम, बिकॉज अगर आप अपना GS अच्छे से पढ़ रहे हो यू आर गोइंग टू कवर दिस एज वेल, ठीक है। एंड विद दिस वी हैव फिनिश्ड दिस पर्टिकुलर लेक्चर, थैंक यू सो मच।